तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ सोनालिका कंपनी के सबसे ज्यादा बिकने वाले ट्रैक्टर। नंबर 1 तो आपको हर गली मोहल्ले में देखने को मिलता है। अगर आप भी मुझे अपना छोटा भाई मानते हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। नंबर 3 पर आता है सोनालिका DI 35। यह 39 हार्स पावर का ट्रैक्टर है जो कि किसानों के लिए तेल की बचत करता है। नंबर 2 पर आता है सोनालिका 745 DI सिकंदर, जो कि 50 हार्स पावर का ट्रैक्टर है जो खेती करने के लिए ताकतवर माना जाता है। नंबर 1 पर आता है सोनालिका 42 DI। यह 42 हार्स पावर का ट्रैक्टर भारत में सबसे ज्यादा बिकता है। यह ट्रैक्टर किसानों के लिए सबसे बढ़िया ट्रैक्टर है और इसकी कीमत 7 लाख रुपए है।